नमस्कार। 18 जून 1576 ईस्वी को हल्दी घाटी में महाराणा प्रताप और अकबर के बीच हुए युद्ध का वर्णन महाकवि श्याम नारायण पांडे जी ने अपनी कविता हल्दी घाटी में किया है, जिसको अलग अलग भाग में मैं आपके सामने पढ़ने का प्रयास किया हूं। इस कविता के कुल 6 भाग अब तक मैं आपके सामने ला चुका हूं। उसी कविता का 7वां भाग उसी क्रम में आगे जोड़ने का प्रयास करता हूं। आप लोगों ने अब तक जो प्रेम दिया उसके लिए आप लोगों का बहुत बहुत आभार। उम्मीद करता हूं कि आगे भी आप लोगों का प्रेम बना रहेगा। ध्यान दीजिएगा। महाकवि लिखते हैं, निर्बल बकरों से बाघ लड़े, निर्बल बकरों से बाघ लड़े, भिड़ गए सिंह मृग छौनों से, घोड़े गिर पड़े गिरे हाथी, पैदल बिछ गए बिछौनों से। हाथी से हाथी जूझ पड़े, भिड़ गए सवार सवारों से, घोड़ों पर घोड़े टूट पड़े, तलवार लड़ी तलवारों से। है रुंड गिरे गजमुंड गिरे, है रुंड गिरे गजमुंड गिरे, कटकट अवनी पर सुंड गिरे, लड़ते लड़ते अरिझुंड गिरे, भू पर है बिकल बितुंड गिरे। क्षण महाप्रलय की बिजली सी, तलवार हाथ की तड़प तड़प, है गज रथ पैदल भगा भगा, लेती थी बैरी बीर हड़प। क्षण महाप्रलय की बिजली सी, तलवार हाथ की तड़प तड़प, है गज रथ पैदल भगा भगा, लेती थी बैरी बीर हड़प। क्षण पेट फट गया घोड़े का, हो गया पतन कर कोड़े का, भू पर सातंक सवार गिरा, क्षण पता न था है जोड़े का। क्षण पेट फट गया घोड़े का, हो गया पतन कर कोड़े का, भू पर सातंक सवार गिरा, क्षण पता न था है जोड़े का। चिंघाड़ भागा भैंसे हाथी, लेकर अंकुश पिलवान गिरा, झटका लग गया फटी झालर, हौदा गिर गया निशान गिरा। कोई नत मुख बेजान गिरा, करवट कोई उत्तान गिरा, कोई नत मुख बेजान गिरा, करवट कोई उत्तान गिरा, रणबीच अमित भीषणता से, लड़ते लड़ते बलवान गिरा। होती थी भीषण मार काट, होती थी भीषण मार काट, अतिशय रण से छाया था भय, था हार जीत का पता नहीं, क्षण इधर विजय क्षण उधर विजय। अकबर के लाखों सैनिकों से मुट्ठी भर राजपूती सेना भीलों का साथ लेते हुए किस प्रकार से युद्ध करती है, ध्यान दीजिएगा। होती थी भीषण मार काट, अतिशय रण से छाया था भय, था हार जीत का पता नहीं, क्षण इधर विजय क्षण उधर विजय। कोई व्याकुल भर आह रहा, कोई था बिकल कराह रहा, लोहू से लथपथ लोथों पर कोई चिल्ला अल्लाह रहा। धड़ कहीं पड़ा सिर कहीं पड़ा, धड़ कहीं पड़ा सिर कहीं पड़ा, कुछ भी उनकी पहचान नहीं, शोणित का ऐसा बेग बढ़ा, मुर्दे बह गए निशान नहीं। मेवाड़ केसरी देख रहा, केवल रणकान तमाशा था, मेवाड़ केसरी देख रहा, केवल रणकान तमाशा था, वह दौड़ दौड़ करता था रण, वह मान रक्त का प्यासा था। चढ़कर चेतक पर घूम घूम करता मैना रखवाली था, चढ़कर चेतक पर घूम घूम करता मैना रखवाली था, ले महामृत्यु के साथ साथ मानव प्रत्यक्ष कपाली था। रणबीच चौकड़ी भर भर कर चेतक बन गया निराला था, राणा प्रताप के घोड़े से पड़ गया हवा का पाला था। गिरता न कभी चेतक तन पर, गिरता न कभी चेतक तन पर, राणा प्रताप का कोड़ा था, वह दौड़ रहा अरिमस्तक पर या आसमान पर घोड़ा था। जो तनिक हवा से बाग हिली, लेकर सवार उड़ जाता था, राणा की पुतली फिरी नहीं, तब तक चेतक मुड़ जाता था। कौशल दिखलाया चालों में, कौशल दिखलाया चालों में, उड़ गया भयानक भालों में, निर्भीक गया वह ढालों में, सरपट दौड़ा करवालों में। है यहीं रहा अब यहां नहीं, है यहीं रहा अब यहां नहीं, वह वहीं रहा अब वहां नहीं, थी जगह न कोई जहां नहीं, किस अरिमस्तक पर कहां नहीं। बढ़ते नद सा वह लहर गया, बढ़ते नद सा वह लहर गया, वह गया गया फिर ठहर गया, विकराल वज्र में बादल सा अरि की सेना पर घहर गया। भाला गिर गया गिरा निसंग, है टापों से खन गई अंग, बैरी समाज रह गया दंग, घोड़े का ऐसा देख रंग। चढ़ चेतक पर तलवार उठा, रखता था भूतल पानी को, राणा प्रताप सिर काट काट कर करता था सफल जवानी को। कलकल बहती थी रणगंगा, कलकल बहती थी रणगंगा, अरिदल को डूब नहाने को, तलवार वीर की नाव बनी चटपट उस पार लगाने को। बैरी दल को ललकार गिरी वह नागिन सी फुफकार गिरी, बैरी दल को ललकार गिरी वह नागिन सी फुफकार गिरी, था शोर मौत से बचो बचो, तलवार गिरी तलवार गिरी। पैदल हैदल गजदल में
छिप छिप करती वह निकल गई, क्षण कहां गई कुछ पता न, फिर देखो चमचम वह निकल गई। क्षण इधर गई क्षण उधर गई, क्षण चढ़ी बाढ़ सी उतर गई, था प्रलय चमकती जिधर गई, क्षण शोर हो गया किधर गई। क्या अजब विषैली नागिन थी, क्या अजब विषैली नागिन थी, जिसके डसने में लहर नहीं, उतरी तन से मिट गए वीर, फैला शरीर में जहर नहीं। थी छुरी कहीं तलवार कहीं, वह बर्छी अशिखरदार कहीं, वह आग कहीं अंगार कहीं, बिजली थी कहीं कटार कहीं। लहराती थी सिर काट काट, बल खाती थी भूपाट पाट, लहराती थी सिर काट काट, बल खाती थी भूपाट पाट, बिखराती अवयव बाट बाट, तनती थी लहू चाट चाट। सेना नायक राणा के भी रण देख देख कर चाह भरे, मेवाड़ सिपाही लड़ते थे दूने तिगुने उत्साह भरे। क्षण मार दिया कर कोड़े से, क्षण मार दिया कर कोड़े से, रण किया उतर कर घोड़े से, राणा रण कौशल दिखा दिया, चढ़ गया उतर कर घोड़े से। क्षण भीषण हलचल मचा मचा, क्षण भीषण हलचल मचा मचा, राणा की तलवार बढ़ी, था शोर रक्त पीने को यह, रणचंडी जीभ पसार बढ़ी। वह हाथी दल पर टूट पड़ा, वह हाथी दल पर टूट पड़ा, मानो उस पर कोई छूट पड़ा, कट गई बेग से भू ऐसा, सोणित का नाला फूट पड़ा। जो साहस कर बढ़ता उसको, जो साहस कर बढ़ता उसको, केवल कटाक्ष से टोक दिया, जो वीर बना नभ बीच फेंक, बरछे पर उसको रोक दिया। क्षण उछल गया अरे घोड़े पर, क्षण उछल गया अरे घोड़े पर, क्षण लड़ा सो गया घोड़े पर, बैरी दल से लड़ते लड़ते क्षण खड़ा हो गया घोड़े पर। क्षण भर में गिरते रुंडों से, मदमस्त गजों के झुंडों से, घोड़ों से बिकल बितुंडों से, पट गई भूमि नरमुंडों से। ऐसा रण राणा करता था, ऐसा रण राणा करता था, ऐसा रण राणा करता था, पर उसको था संतोष नहीं, क्षण क्षण आगे बढ़ता था वह, पर कम होता था रोष नहीं। कहता था लड़ता मान कहां, कहता था लड़ता मान कहां, मैं कर लूं रक्त स्नान कहां, जिस पर तय विजय हमारी है वह मुगलों का अभिमान कहां। भाला कहता था मान कहां, घोड़ा कहता था मान कहां, राणा की लोहित आंखों से रौ निकल रहा था मान कहां। लड़ता अकबर सुल्तान कहां, वह कुल कलंक है मान कहां। लड़ता अकबर सुल्तान कहां, लड़ता अकबर सुल्तान कहां, वह कुल कलंक है मान कहां। राणा कहता था बार बार मैं करूं शत्रु बलिदान कहां। तब तक प्रताप ने देख लिया, तब तक प्रताप ने देख लिया, लड़ रहा मान था हाथी पर, अकबर का चंचल स्वाभिमान उड़ता निशान था हाथी पर। वह विजय मंत्र था पढ़ा रहा, वह विजय मंत्र था पढ़ा रहा, अपने दल को था बढ़ा रहा, वह भीषण समर भवानी को पग पग पर बलि था चढ़ा रहा। फिर रक्त देह का उबल उठा, जल उठा क्रोध की ज्वाला से, घोड़ा से कहा बढ़ो आगे, बढ़ चलो कहा निज भाला से। है नस नस में बिजली दौड़ी, है नस नस में बिजली दौड़ी, है नस नस में बिजली दौड़ी, राणा का घोड़ा लहर उठा, सत सत बिजली की आग लिए वह प्रलय मेघ सा घहर उठा। छह अमिट रोग वह राज रोग, ज्वर सन्निपात लकवा था वह, था शोर बचो घोड़ा रण से, कहता है कौन हवा था वह। तनकर भाला भी बोल उठा, तनकर भाला भी बोल उठा, राणा मुझको विश्राम न दे, बैरी का मुझसे हृदय गोभ, तू मुझे तनिक आराम न दे। खाकर अरिमस्तक जीने दे, बैरी उर्माला सीने दे, मुझको सोणित की प्यास लगी, बढ़ने दे सोणित पीने दे। मुर्दों का ढेर लगा दूं मैं, मुर्दों का ढेर लगा दूं मैं, अरे सिंहासन ठहरा दूं मैं, राणा मुझको आज्ञा दे दे, सोणित सागर लहरा दूं मैं। रंचक राणा ने देर न, रंचक राणा ने देर न की, रंचक राणा ने देर न की, घोड़ा बढ़ आया हाथी पर, बैरी दल का सिर काट काट, राणा चढ़ आया हाथी पर। गिर की चोटी पर चढ़कर, गिर की चोटी पर चढ़कर, किरणें निहारती लाशें, जिनमें कुछ तो मुर्दे थे, कुछ की चलती थी सांसें। वे देख देख कर उनको मुरझाती जाती पल पल, वे देख देख कर उनको मुरझाती जाती पल पल, होता था स्वर्णिम नभ पर पक्षी क्रंदन का कलकल। मुख छिपा लिया सूरज ने, मुख छिपा लिया सूरज ने, जब रोक न सका रुलाई, सावन की अंधी रजनी वारिद मिस रोती आई। हल्दी घाटी का युद्ध एक नया मोड़ ले चुका था। महाराणा प्रताप को
अकबरी सेना चारों तरफ से घेर चुकी थी। महाराणा प्रताप के एक विश्वस्त मित्र झाला, जिन्होंने महाराणा प्रताप के सर के ताज को एवं उनके विशेष वस्त्रों को धारण कर लिया, ताकि मान सिंह झाला को महाराणा प्रताप समझकर उनकी हत्या कर दे और महाराणा प्रताप सुरक्षित बच सके। झाला ने महाराणा प्रताप से निवेदन किया कि यदि आप सुरक्षित रहेंगे तो मेवाड़ सुरक्षित रहेगा, यदि आपको कुछ हो गया तो मेवाड़ को बचा पाना मुश्किल होगा। महाराणा प्रताप झाला के इस निवेदन को स्वीकार करते हैं और बैठे बैठे सोचते हैं। ध्यान दीजिएगा, कुछ बचे सिपाही शेष, कुछ बचे सिपाही शेष, हट जाने का दे आदेश, अपने भी हट गया नरेश, वह मेवाड़ गगन राके, बनकर महाकाल का काल, जूझ पड़ा अरिसे तत्काल, उसके हाथों में विकराल, मरते दम तक थी करवा। महाराणा प्रताप झाला के विषय में सोचते हैं कि उस पर तन मन धन बलिहार, उस पर तन मन धन बलिहार, झाला धन्य धन्य परिवार, राणा ने कह कह सतबार, कुल को दिया अमर अधिकार। हाय ग्वालियर का सिरताज, सेनप राम सिंह अधिराज, उसका जगमग जगमग ताज, सोड़ित रज लुंठित है आज। राजे महाराजे सरदार, जो मिट गए लिए तलवार, उनके तर्पण में अविकार, आंखों से आंसू की धार। बढ़ता जाता विकल अपार, घोड़े पर हो व्यथित सवार, सोच रहा था बारंबार, कैसे हो मां का उद्धार। महाराणा प्रताप दुखी अवस्था में बैठकर सोच रहे हैं, मैंने किया मुगल बलिदान, लोहू से लोहित मैदान, बचकर निकल गया मान, पूरा हो न सका अरमान। कैसे बचे देश सम्मान, कैसे बचा रहे अभिमान, कैसे हो भूखा उत्थान, मेरे एक लिंग भगवान। स्वतंत्रता का झगड़ा तान, कब गरजेगा राजस्थान, उधर उड़ रहा था आवाज, स्वामी रक्षा का कर ध्यान। उसको नद नाले चट्टान, सकते रोक न वन वीरान, राणा को लेकर अविराम, उसको बढ़ने का था ध्यान। महाराणा प्रताप का घोड़ा चेतक, जो हवा की गति से भी बातें करता था, हवा से तेज चलता था, उसको नद नाले चट्टान, उसको नद नाले चट्टान, सकते रोक न वन वीरान, राणा को लेकर अविराम, उसको बढ़ने का था ध्यान। पड़ी अचानक नदी अपार, घोड़ा कैसे उतरे पार, राणा ने सोचा इस पार, तब तक चेतक था उस पार। चेतक के पीछे दो काल, चेतक के पीछे दो काल, पड़े हुए थे ले असी ढाल, उसने पथ में उनको मार, की अपनी पावन करवाल। पीछे से सुन तार पुकार, फिर कर देखा एक सवार, है से उतर पड़ा तत्काल, लेकर हाथों में तलवार। राणा उसको बैरी जान, राणा उसको बैरी जान, काल बन गया कुंतल तान, बोला कर ले सोड़ित पान, आ तुझको भी दे बलिदान। पर देखा झरझर अविकार, बहती है आंसू की धार, गर्दन में लटकी तलवार, घोड़े पर है शक्ति सवार। शक्ति सिंह महाराणा प्रताप का छोटा भाई, जो अकबर से जाकर मिल गया था। शक्ति सिंह भी ले तलवार, करने आया था संहार, पर उमड़ा राणा को देख भाई भाई का मधु प्यार। उतर वहीं घोड़े को छोड़, चला शक्ति कंपित कर जोड़, पैरों पर गिर पड़ा विनीत, बोला धीरज बंधन तोड़। करुणा कर तू करुणा गार, दे मेरे अपराध विसार, या मेरा दे गला उतार, तेरे कर में है तलवार। शक्ति सिंह महाराणा प्रताप से कहता है, करुणा कर तू करुणा गार, दे मेरे अपराध विसार, या मेरा दे गला उतार, तेरे कर में है तलवार। यह कह कह कर बारंबार, सिसकी भरने लगा अपार, राणा भी भूला संसार, उमड़ा उर में बंधु दुलार। उसे उठाकर लेकर गोद, गले लगाया सजल समोद, मिलता था जो रज में प्रेम, किया उसे सुरभित सामोद। लेकर वन्य कुसुम की धूल, बही हवा मंथर अनुकूल, दोनों के सिर पर अविराम, पेड़ों ने बरसाए फूल। कलकल छल छल भर स्वरतान, कहकर कुल गौरव अभिमान, नाले ने गाया सतरंग, उनके निर्मल यश का गान। तब तक चेतक का चित्कार, गिरा धर पर देह विसार, लगा लौटने बारंबार, बहने लगी रक्त की धार। इतने में महाराणा प्रताप का घोड़ा चेतक धराशायी हो गया। वर्छे असी भाले गंभीर, तन में लगे हुए थे तीर, जर्जर उसका सकल शरीर, चेतक था व्रण व्यथित अधीर। करता घावों पर दृगकुर,
कभी मचाता दुख से शोर, कभी देख राणा की ओर रो देता हो प्रेम विभोर। लोट लोट सह व्यथा महान, यश का फहरा अमर निशान, राणा गोदी में रखशीस, चेतक ने कर दिया पयान। महाराणा प्रताप का घोड़ा चेतक राणा के गोद में सर रखकर अपने प्राण त्याग दिए। गहरी दुख की घटा नवीन, राणा बना विकल बलहीन, लगा तड़पने बारंबार जैसे जल वियोग से मीन। महाराणा प्रताप चेतक के बिना जैसे बिना पानी के मछली तड़पती है उस प्रकार से तड़पने लगे। हाँ चेतक तू पल के खोल, कुछ तो उठकर मुझसे बोल, मुझको तू न बना असहाय, मत बन मुझसे निष्ठुर बोल। मिला बंधु जो खोकर काल, तो तेरा चेतक यह हाल। हाँ चेतक, हाँ चेतक, हाय कहकर चिपक गया तत्काल। अभी न तू मुझसे मुख मोड़, न तू इस तरह नाता तोड़, इस भव सागर में बीच अपार, दुख सहने के लिए न छोड़। बैरी को देना परिताप, गज मस्तक पर तेरी टाप, फिर यह तेरी निद्रा देख, विष सा चढ़ता है संताप। महाराणा प्रताप की आंखों में कभी आंसू नहीं आए थे, लेकिन चेतक के प्राण त्याग देने के बाद महाराणा प्रताप की आंखों से अश्रु की धार रुकती ही नहीं। वह रो रो कर चेतक से कहते हैं, अभी न तू मुझसे मुख मोड़, न तू इस तरह नाता तोड़, इस भव सागर बीच अपार, दुख सहने के लिए न छोड़। बैरी को देना परिताप, गज मस्तक पर तेरी टाप, फिर यह तेरी निद्रा देख, विष सा चढ़ता है संताप। हाय पतन में तेरा पात, छत पर कठिन लवण आघात, हाँ उठ जा तू मेरे बंधु, पल पल बढ़ती आती रात। चला गया गज राम प्रसाद, तू भी चला बना आजाद, हाँ मेरा अब राजस्थान दिन पर दिन होगा बर्बाद। किस पर देश करे अभिमान, किस पर छाती हो उतान, भाला मौन मौन असम्यान, इस पर कुछ तो कर तू ध्यान। लेकर क्या होगा अब राज, क्या मेरे जीवन का काज, पाठक तू भी रो दे आज, रोता है भारत सिरताज। तड़प तड़प अपने नवगे, तड़प तड़प अपने नवगे, आंसू बहा रहा था मैं, देख महाराणा का हाल, बिजली व्याकुल कंपित दे। क्षण भर ही तक था अज्ञान, चमक उठा फिर उर्मे ज्ञान, दिया शक्ति ने अपना वाज, चढ़कर आगे बढ़ा महान। जहां गड़ा चेतक कंकाल, हुई जहां की भूमि निहाल, वहीं देव मंदिर के पास चबूतरा बन गया विशाल। होता धन यौवन का हास, पर है यश का अमर बिहास, राणा रहा न वाज विलास, पर उनसे उज्जवल इतिहास। बनकर राणा सदृश महान, सीखे हम होना कुर्बान, बनकर राणा सदृश महान, सीखे हम होना कुर्बान, चेतक समले वाज खरीद, जननी पद पर हो बलिदान। आओ खोज निकाले यंत्र, जिससे रहे न हम परतंत्र, आओ खोज निकाले यंत्र, जिससे रहे न हम परतंत्र, फूके कान कान में मंत्र, बन जाए स्वाधीन स्वतंत्र। हल्दी घाटी अवनी पर सड़ती थी बिखरी लाशें, हल्दी घाटी अवनी पर सड़ती थी बिखरी लाशें, होती थी घृणा घृणा को बदबू करती थी लाशें। शेष अगले अंक में। हल्दी घाटी का युद्ध अब चरमोत्कर्ष पर है, जिसे मैं आपके सामने अगले भाग में लेकर आऊंगा। यदि कविता पसंद आई हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।